भारत में बने कप सिरप पीने के बाद बच्चों की मौत क्यों हो जा रही है? भारत के कप सिरप में ऐसा क्या पाया जा रहा है जिसके पीने के बाद बच्चों की मौत हो जा रही है? यहाँ के कप सिरप में टॉक्सिक सब्सटेंस पाया जाता है जिसके पीने के बाद हेल्थ पे असर पड़ती है और किडनी पे असर करती है और फाइनली जो पीते हैं उसकी मौत हो जाती है। ये खबर लगभग पिछले साल 2022 में निकल के आती है, जब यहाँ से बनी हुई कप सिरप एक्सपोर्ट होकर के गाम्बिया कंट्री में जाती है। वहाँ पे बच्चे लोग जो है दवा को परचेज करते हैं, कप सिरप को, और फिर पीते हैं। बट वहाँ पे ऐसा खबर आया है कि लगभग 66 बच्चों की मौत हो गई है भारतीय कप सिरप पीने के बाद। फिर पिछले साल उज़्बेकिस्तान में दिसंबर के महीने में ऐसा खबर आया कि 16 बच्चे की मौत हो गई है भारतीय कप सिरप पीने के बाद। तो वहाँ पे भारतीय कप सिरप को सैंपल को जांच किया गया, तो उस सैंपल में ऐसा निकल के आता है कि उस सैंपल में टॉक्सिक सब्सटेंस पाए जाते हैं। उस टॉक्सिक सब्सटेंस का नाम है ग्लाइकोल। ग्लाइकोल एक बहुत हानिकारक तत्व है जिसे पीने के बाद बॉडी में पेन होने लगती है, दर्द बढ़ने लगते हैं, वोमिटिंग होती है, पेट खराब होने लगते हैं, और फिर यह जो सब्सटेंस है वो डायरेक्ट किडनी पे असर करता है और धीरे धीरे जो है वो आदमी का बॉडी शून्य हो जाता है और अंत में उसका मृत्यु हो जाता है। तो इसके बाद यह रिपोर्ट सामने आने के बाद कि लगभग गाम्बिया में 66 बच्चे की मृत्यु हो गई और उज़्बेकिस्तान में 22 बच्चे की मृत्यु हो गई भारतीय कप सिरप को सेवन करने के बाद। तो यहाँ पे जो है वो जांच की टीम बैठी कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो जांच की टीम में भी यही पाया गया है कि ग्लाइकोल सब्सटेंस है वो ज़्यादा मात्रा में मिल रही है कप सिरप में। आखिर उसके बाद जो है भारतीय कंपनी जो इसे बना रहे थे इस सिरप को, और तो यहाँ की जो सरकार है उस फार्मास्यूटिकल कंपनी का लाइसेंस जो है वो रद्द कर दिए हैं और फाइनली वो कंपनी जो है अब कोई भी दवा नहीं बना रही है। बट अब केंद्र सरकार ने नियम ला दिया है कि 1 जुलाई से जो भी भारत में कफ सिरप बनेंगे उसका जो है 3 लेवल में जांच किया जाएगा। उस कफ सिरप में 2 लेवल में लोकल की टीम जांच करेगी और तीसरे लेवल में जो है वो नेशनल टीम उस कप सिरप को जांच करेगी कि क्या इस कप सिरप में कोई ऐसा टॉक्सिक सब्सटेंस तो नहीं है, फॉरेन में जाने के लिए यह कप सिरप सेफ तो है, इससे किसी के सेहत पे नुकसान तो नहीं पहुंचेगी। तो 1 जुलाई से यह रूल आ रही है कि भारतीय कप सिरप को 3 लेयर में जांच करने के बाद ही विदेश में एक्सपोर्ट होगा।